हेलो दोस्तों, मैं राजेश चौहान बुलेट मास्टर। आज मेरे पास एक बुलेट आई है, उसमें दिक्कत आ रही है और छोटी सी प्रॉब्लम है दोस्तों। ये ज़रूरी नहीं है कि आपकी बुलेट में ही दिक्कत हो सकती है, आपकी कोई सी भी बाइक है उसमें भी ये दिक्कत आती है। और छोटा सा आइटम है, कोई ज़्यादा महंगा आइटम नहीं है, आप खुद भी डाल सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ इसकी वजह से क्या दिक्कत आती है। ये रही हमारी गाड़ी दोस्तों। इसमें क्या दिक्कत आ रही है, ये चलने पे कट कट चैन से आवाज़ आती है। ज़रूरी नहीं होता दोस्तों कि हर बार हमारी गाड़ी का चैन सेट ही खराब हो। कई बार हमारा चैन का ये लॉक कट जाता है। आप इसे देख सकते हैं, जेनवन 29 रुपये MRP है इसकी। बाकी इसको हम फिटिंग करते हैं। ये हमारा चैन का लॉक है दोस्तों, ये यहाँ से कट गया है। इसी की वजह से हमारी गाड़ी में दिक्कत आ रही है। चैन चलने पे हमारी कट कट की आवाज़ आ रही है। इसके चैन के लॉक में ऑयल रिंग लगती है दोस्तों, दो अंदर से दो बाहर से। थोड़ी सी लॉक लगाने में दिक्कत आती है दोस्तों। दोस्तों हमारा लॉक लग चुका है। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। फिर मिलता हूँ दोस्तों आपसे फिर एक नई वीडियो के साथ दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।